इतना कहाँ लाया है? अरे यार तू वही इनर के ऊपर चड्ढा पहने रहा था, चलो तो बढ़िया कुर्ता पैजामा दिवाई दी। अच्छा वो उसे मैंने शुरू कर दिया, सारे नहीं दिलाई दी। चलो फिटिंग ली है। अरे एक नंबर दिवाई यार। अरे वो है क्या कर रहा यार, तू तो पुतला अगले छोड़ा था। अरे यार ये पुतला यही आओ। अरे यार चलो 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 भैया। हाँ भैया। अरे यारिया देखो यार वही फंसा हो तू। भैया इनने कहते बढ़िया इनका सैजिया कहीं कुर्ता पैजामा दिखाई दियो। अच्छा ठीक है भैया दिखाई थी। कहाँ चढ़ गए हो यार? इसे क्या पहले भैया? इसे ही लागत है कहीं था यार। मैं आया हो कुर्ता पैजामा लेते, कुर्ता पैजामा कहाँ गए यार? ला देखा बोल, ला देखा इलाज कहाँ कराऊँ तो खसिया। अरे तोरा झुट्टे पगलान हुई हो तो सही है। वहाँ का यार कहाँ हुई? लड़किन का हुआ वो। लड़किन का हुआ है। लड़किन हाँ। कहाँ जात हो यार? हौजन पहले ही नहीं ठीक लागत। अरे आओ ये देखो यार कपड़ा देखो। हेलो अरे यार, अरे तू तो यार यूं छिन रही नहीं छोड़ो तो भाई। इछन रही का हो? पीछे का इनका परा यार, यही हरी थर। वो बैठत नहीं खड़ी है यार। क्या लो? हाँ कुर्ता दिखा। कहाँ गए? अभी तक खाते हो तू ना पे लागे हो यार। यार सही लागी तनी हो यार। यार तैयार यार पैबो उतरो उतरो। यार गिरा दे है नहीं। यार यार ये बहुत हरामी है यार। चूतिया अपना खास खास आतंक मचाया, हमें हरामी कहा था। और का हरामी तो अरे यार पुतला ओ देखो ये कहाँ नहीं का छोड़। अरे यार नहीं कर ले आई कुछ खाबो। बहुत बड़ा छिड़ रहा है बूढ़ा हुआ यार। पकड़ यार। अरे हमारा पुतला वाले क्या? अभी हम क्यों नहीं आ पाए? अभी हम तो बोल बतवा लिया जाए, पुलिस सोच समझ लिया जाए, हमारा जीवन साथी बनबो।